हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइन के पास से निकले हो और यदि आप नोटिस करोगे तो ट्रांसमिशन लाइन से हमेशा हमिंग नॉइस आती रहती है। एक्चुअल में वोल्टेज कितना भी हाई क्यों ना हो, वह कोई भी नॉइस जनरेट नहीं करता है, लेकिन वह अपना इफेक्ट छोड़ता जाता है। जैसे कि इस हाई वोल्टेज की वजह से कंडक्टर के आसपास में एक वोल्टेज ग्रेडियंट जनरेट होता है। इसको सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं। कंडक्टर अपने आसपास में हाई वोल्टेज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करता है। अब इस इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी जैसे जैसे हम कंडक्टर के पास में जाते हैं वैसे वैसे हाई इंटेंसिटी होती है। मान लेते हैं कंडक्टर से 30 सेंटीमीटर दूर इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से 700 केवी वोल्टेज पहुंचता है एयर आयनाइजेशन की वजह से। इस तरीके से जैसे जैसे दूर जाते जाएंगे वैसे वैसे वोल्टेज कम होता जाएगा और ग्राउंड पर भी कुछ ना कुछ वोल्टेज एयर आयोनाइजेशन से पहुंचता है। तो इस एयर के आयोनाइजेशन और डी आयोनाइजेशन की वजह से स्पार्किंग जैसी आवाज आती रहती है और इस वजह से बहुत हाई लेवल के लाइन में लॉसेस होते हैं जिसको कोरोना लॉस बोलते हैं और इन लॉसेस से लाइन को बचाना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो फिर हाई वोल्टेज लाइन में बंडल कंडक्टर यूज में लिए जाते हैं जिसमें एक ही फेज में 2 से ज्यादा कंडक्टर यूज में लिए जाते हैं, जिससे इन सभी कंडक्टर की रेडियस इंक्रीज होती है और जैसे जैसे रेडियस इंक्रीज होती है वैसे वैसे सरफेस इलेक्ट्रिक फील्ड कम होता जाता है और इलेक्ट्रिक फील्ड कम होगा तो कोरोना लॉस भी कम होने लगेंगे।